अभी के टाइम पे Amazon पे वन ऑफ द चीपेस्ट मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड जो है उसे मैंने खरीद लिया है। वीडियो का टाइटल और थंबनेल देख के अब तो शायद समझ ही चुके होंगे कि कौन से प्रोडक्ट के बारे में बात कर रहा हूँ। आज मेरे पास है HP का GK100 फुल साइज मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। इससे पहले मैं अनबॉक्सिंग करूंगा, फिर एक एक करके इसका बिल्ड क्वालिटी, स्पेसिफिकेशंस, बैकलाइटिंग, स्विचेस, प्रॉज, कॉन्स ये सब आपको बताऊंगा। वीडियो को पॉज करके आप ये देख सकते हैं कि वो कौन से विषय होंगे जिसके ऊपर आज हम चर्चा करेंगे। अगर आप कोई भी पर्टिकुलर विषय के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टाइम स्टैम्प मिल जाएगा। आप रेस्पेक्टिव टाइम के ऊपर क्लिक करके उस पर्टिकुलर टॉपिक को देख सकते हैं। तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट किए लेट्स रोल द इंट्रो। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं इसके अनबॉक्सिंग से। जब तक मैं इस पैकेट को खोल रहा हूं, आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारा कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको जो कीबोर्ड का नाम है उसे दिया गया है और यहाँ पर एक बढ़िया सा इमेज है पूरे कीबोर्ड का और यहाँ पर लिखा गया है मैकेनिकल कीबोर्ड। यहाँ पर लिखा है 50 मिलियन की लाइफ, जो कि एक बढ़िया बात है। और यहाँ पर आर्गोनॉमिक्स के लिए हाइट एडजस्टमेंट भी दिया गया है, विच इज़ अगेन ए गुड थिंग। और यहाँ पर लिखा गया है ब्लू स्विच और उसका कुछ स्पेसिफिकेशंस यहाँ पर मेंशन्ड है। और पीछे की तरफ भी हमें कुछ स्पेसिफिकेशंस देखने को मिल रहा है। तो चलिए अब खोलते हैं इस बॉक्स को। ओके, तो बॉक्स को मैंने ओपन कर लिया है। ये देखिए, ये दोनों तरफ से थर्मोकोल दिया गया है, विच इज़ अ गुड थिंग, ताकि ये फिजिकल डैमेज से हमारे कीबोर्ड को सेव कर सके। ओके, तो सबसे पहले देखते हैं इस कीबोर्ड को। चलिए, तो ये रहा हमारा फुल साइज मैकेनिकल कीबोर्ड। चलिए, कीज तो सारे मुझे ठीक ही लग रहा है, पर इस की के ऊपर जो फॉन्ट यूज़ किया गया है वो मेरे हिसाब से अगर ज़्यादा थोड़ा और सोफिस्टिकेटेड होता तो मेरे हिसाब से तो अच्छा होता। और इस साइड पे दिया गया है HP का लोगो, विच इज़ अगेन ए गुड थिंग। और एक बार केबल्स को देख लीजिए। दोस्तों, केबल क्वालिटी ठीक ठाक है, लेकिन ये ब्रेडेड नहीं है। लेकिन हाँ, USB कनेक्टर गोल्ड प्लेटेड ज़रूर है। अगर मैं प्रोडक्ट के वेट के बारे में बात करूँ तो ये प्रोडक्ट ज़्यादा भारी या फिर ज़्यादा हल्का नहीं है। Amazon के प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन में मुझे दिख रहा था कि इस प्रोडक्ट का वेट अराउंड 850 ग्राम्स है। फर्स्ट इंप्रेशन से तो मुझे एक कीबोर्ड ठीक ठाक ही लगा। तो चलिए इसे साइड में रखते हैं और देखते हैं कि बॉक्स में हमें और क्या क्या मिलता है। ओके, तो ये देखिए, ये है प्लास्टिक से बना हुआ ये की कैप पुलर, पर मुझे लगता नहीं है मुझे इसकी ज़रूरत है, क्योंकि मैं अपने हाथ से ही इस की कैप को खोल सकता हूँ और कुछ मैनुअल से। तो बस बॉक्स में हमें इतना ही मिलता है। तो अनबॉक्सिंग में बस इतना ही। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इस कीबोर्ड के स्पेसिफिकेशंस के बारे में। HP GK100 का की स्पेक्स है इसका ब्लू मैकेनिकल स्विचेस एंड अल्ट्रा लॉन्ग लाइफ टाइम, RGB लाइटिंग, मेटल पैनल विथ मेटल फ्रेम और डबल इंजेक्शन की कैप्स। अगर बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करूं तो इसका पूरा पैनल ही एक मेटल फ्रेम है, पर कौन सा मेटल यूज़ किया गया है Amazon के प्रोडक्ट पेज पर तो इसका कोई जिक्र नहीं है। और ऊपर की तरफ आपको प्लास्टिक ही मिलता है। और अगर मैं बात करूँ इसके डिज़ाइन के बारे में
तो ये एक आर्क फॉर्म कीबोर्ड है जो कि आपके रिस्ट को एक अच्छा सा स्पेस प्रदान करता है। केबल और कनेक्टर के बारे में तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था, चलिए एक बार फिर से मैं आपके लिए रिपीट कर देता हूँ। इसका केबल ठीक ठाक है पर ब्रेडेड नहीं है, पर हाँ USB कनेक्टर गोल्ड प्लेटेड ज़रूर है। अर्गोनॉमिक्स के मामले में इस कीबोर्ड में प्रोज और कॉन्स दोनों ही है। प्रोज इसका ये है कि ये प्रोडक्ट कीबोर्ड स्टैंड के साथ आता है, विच मीन्स कि आप इस कीबोर्ड को थोड़ा सा टिल्ट करके यूज़ कर सकते हैं। और कॉन्स इसका ये है कि ये प्रोडक्ट हैंड रेस्ट या फिर रिस्ट रेस्ट के साथ नहीं आता है। चलिए अब बात करते हैं इसके RGB लाइटिंग और कंट्रोल्स के बारे में। इसमें बहुत तरह के लाइटिंग मोड्स आते हैं जिसमें से ज़्यादातर बहुत ही इम्प्रेसिव है। लाइटिंग मोड्स को चेंज करने के लिए आपको फंक्शन की यानी कि FN और उसके साथ पेज अप या फिर पेज डाउन को एक साथ दबाना होगा। चलिए अब मैं एक एक करके इसके लाइटिंग मोड्स को आपको दिखा देता हूँ और पहले मैं इस्तेमाल करता हूँ पेज अप स्विच का। तो सबसे पहले FN को दबाइए, फिर उसके साथ दबाइए पेज अप को। ये रहा स्पाइरल लाइटिंग इफेक्ट। चलिए अब मैं आपको पेज डाउन करके कुछ लाइटिंग मोड्स दिखा देता हूँ। FN के साथ आप होम की को दबाकर भी आप लाइटिंग मोड्स को चेंज कर सकते हैं। ये देखिए, जैसे ही मैं किसी की को प्रेस कर रहा हूँ ये लाइटिंग ब्लिंक करना शुरू कर दे रहा है ना। ये एक कमाल का मोड। अगर आप फिर से रेनबो मोड पे वापस जाना चाहते हैं तो FN की के साथ इंसर्ट की को दबाइए और लीजिए अब चले आए रेनबो मोड पे वापस। टाइपिंग और बाकी काम के वक्त मैं इसी मोड को यूज़ करता हूँ। गेम खेलने के लिए इस कीबोर्ड में एक डेडिकेटेड गेमिंग मोड आता है, उसे एक्टिवेट करने के लिए भी आपको FN के साथ इंसर्ट की को दबाना होगा। और लीजिए हमारा गेमिंग मोड एक्टिवेट हो गया। तो ध्यान से देखिए दोस्तों, इसमें बस एस्केप, WASD और ये एरो स्विचेस पे लाइट जल रहा है। गेम्स खेलने के टाइम पे मैं इस मोड को यूज़ करता हूँ इसलिए क्योंकि ये मुझे फोकस करने में हेल्प करता है। अगर आप इस मोड से फिर से रेनबो मोड पे वापस जाना चाहते हैं तो आपको FN की के साथ फिर से इंसर्ट की को दबाना होगा। जी लीजिए हम आ गए हैं रेनबो मोड पे। और ब्रीथिंग मोड को एक्टिवेट करने के लिए भी आपको इन्हीं स्विच को एक साथ दबाना है। जी ये देखिए हमारा ब्रीथिंग मोड जो है वो एक्टिवेट हो गया है। इन लाइट्स के ब्राइटनेस को आप बढ़ा सकते हैं और घटा भी सकते हैं। ब्राइटनेस को बढ़ाने के लिए आपको FN के साथ जो अप एरो की है उसको दबाना होगा। देखिए दोस्तों हमारा जो ब्राइटनेस है वो धीरे धीरे बढ़ रहा है। और देखिए यहाँ पर 4 LED एक साथ ब्लिंक किया,
इसका मतलब ये है कि यह जो हाईएस्ट लेवल पे आ गया है। और इस ब्राइटनेस को घटाने के लिए आप पेन के साथ डाउन एरो की को दबाइए। ये देखिए, ये ब्राइटनेस घट रहा है और ये देखिए अब ये पूरा ही बंद हो गया। चलिए दोस्तों, इसके साथ मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि इस कीबोर्ड में यहाँ पर आपको 4 LED लाइट दिया गया है, जिनमें से पहला है नाम लॉक, दूसरा है कैप्स लॉक, तीसरा है स्क्रॉल लॉक और चौथा क्या है वो मुझे मालूम नहीं है। स्विचेस के बारे में अगर बताऊँ तो इसमें ब्लू मैकेनिकल स्विचेस को यूज़ किया गया है, ये तो हम सभी जानते हैं, पर वो कौन से ब्रांड के हैं ये कहीं पर भी मेंशन नहीं है। फ्लिपकार्ट के क्वेश्चन आंसर सेक्शन में इन स्विचेस को ब्लू आउटमो स्विचेस कहा गया है। और अगर मैं की कैप्स के बारे में बात करूं तो ये मैट की कैप्स है और इनके ऊपर का पोर्शन थोड़ा सा कर्व्ड है। चलिए अब करते हैं इसका क्लिक टेस्ट। मेरे हिसाब से ये स्विचेस बहुत ही क्लिकी है और इनका फीडबैक काफ़ी सेटिस्फाइंग है। इस कीबोर्ड को यूज़ करके मैं टाइपिंग, गेमिंग, एडिटिंग और भी बहुत कुछ किया है और इसके साथ अभी तक मेरा अनुभव ठीक ही रहा। इसके डिफरेंट लाइटिंग मोड ने मेरे एक्सपीरियंस को नेक्स्ट लेवल पर लेकर गया है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि टाइपिंग करते वक्त मैं इसके रेनबो मोड का इस्तेमाल करता हूँ और गेमिंग के टाइम पे मैं इसके WASD वाला डेडिकेटेड मोड का यूज़ करता हूँ और मूवी देखते वक्त मैं इसका पूरा लाइट ही बंद कर देता हूँ। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं इस कीबोर्ड के प्रॉस के बारे में। नंबर 1, इस प्राइस रेंज में HP जैसे ब्रांड से ब्लू मैकेनिकल स्विचेस मिलना एक बड़ी बात है। नंबर 2, इसका कलरफुल बैकलाइट इस कीबोर्ड को एक आइकॉनिक लुक देता है। नंबर 3, इस कीबोर्ड्स के की कैप्स को डबल इंजेक्शन टेक्नोलॉजी की मदद से बनाया गया है, जिसके कारण ये बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल और वायर रेजिस्टेंट है। इसी टेक्नोलॉजी के कारण इसके ऊपर जो लेटरिंग है वो आसानी से फेड नहीं होगा। इस कीबोर्ड का जो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज मुझे लगा वो है इसमें हैंड रेस्ट या फिर रिस्ट रेस्ट का ना होना। खैर, मेरा वर्क स्टेशन ऐसा डिज़ाइन है कि उसमें मुझे एक नेचुरल रिस्ट रेस्ट मिल जाता है, तो मेरे लिए ये एक प्रॉब्लम नहीं है। इस कीबोर्ड में एक और प्रॉब्लम मुझे ये लगा कि जब मैं इस कीबोर्ड को स्टैंड पे डाल के टाइपिंग कर रहा था तब ये अपने जगह से थोड़ा सा हिल रहा था और इसी कारण टाइपिंग के बीच बीच में मुझे इस कीबोर्ड को थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ रहा था। तो चलिए अब बात करते हैं कि मुझे क्या लगता है इस प्रोडक्ट के बारे में। तो देखिए दोस्तों, अगर आप एक कम बजट में एक रेप्यूटेड ब्रांड से RGB बैकलाइट मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड ढूंढ रहे हैं तो HP GK100 आपके लिए एकदम सही ऑप्शन रहेगा। अगर आप इस कीबोर्ड के ऑल्टरनेटिव्स ढूंढ रहे हैं तो आप एंड eSports का MK100, रेड गियर का शैडो एमुलेट, रेड ड्रैगन का शिवा और क्वांटम का रैपिड स्ट्राइक कंसिडर कर सकते हैं। ये सारे कीबोर्ड HP GK100 के प्राइस रेंज में ही आता है और इनका फीचर्स बस थोड़ा सा ही ऊपर नीचे है। मैंने अभी तक इस वीडियो में जितने भी कीबोर्ड्स का जिक्र किया है उन सबका लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप उन लिंक्स को यूज़ करके कुछ भी खरीदते हैं तो अमेज़न उसका एक छोटा सा कमीशन मुझे देगा कि मैं एक अमेज़न एफिलिएट मार्केटर हूँ और इस तरह से आप कुछ भी एक्स्ट्रा पे किए बिना ही मेरे काम को, मेरे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। तो जाइए और उन लिंक्स को ज़रूर विजिट करिए। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर करके मेरा उत्साह जरूर बढ़ाइए और ऐसे प्रोडक्ट अनबॉक्सिंग और रिव्यूज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को जरूर दबा दीजिए। तो अभी चलता हूँ। दिस आबिर कुमार, ओवर एंड आउट।